ये है हरा भरा जंगल, जहां हर तरफ खुशियां और शांति बसी है। पंछियों की आवाज और ठंडी हवा सबको सुकून देती है। देखिए, जंगल में आ गया हमारा प्यारा सा बंदर। पेड़ से पेड़ कूदता, मस्ती में झूमता, सबका दिल जीत लेता है। बंदर अपने दोस्तों के साथ खेल रहा है। कोई लता से झूल रहा है, तो कोई हंसी ठिठोली कर रहा है। जंगल खुशियों से भर गया है। अरे वाह! बंदर को मिल गया उसका पसंदीदा केला। केला खाते हुए वो बहुत खुश है और जोर जोर से हंस रहा। बंदर अपने दोस्तों के साथ खेल रहा है। कोई लता से झूल रहा है,